मिलाद मनाना शिर्क कैसे हो सकता है। शिर्क कहते हैं वो हक़ जो अल्लाह का हो और वो आदमी किसी और को दे दे। क्या मिलाद अल्लाह का हक़ है? माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। अल्लाह पाक तो पैदा होने से पाक है, तो जब अल्लाह पाक का मिलाद मनाया नहीं जा सकता और अल्लाह का हक़ नहीं है मिलाद मनाना, तो मिलाद शिर्क कैसे हो सकता है। मिलाद तो आका अलैहिस्सलाम की विलादत का मनाया जाता है, जो हरगिज़ शिर्क नहीं है। ये शिर्क नहीं हो सकता।